Blessed be the name of the Lord. Hallelujah. King of glory, the Lord Jesus of Nazareth, we exalt you this morning. Lift up your holy name, Lord. We bless you, we bless you, we bless you. Hallelujah. Hallelujah, Lord. We bless your name, Lord. Glorify you, Lord. Glorify you, glorify you, glorify you. Lord, we glorify you, glorify you, glorify you. Lord, we exalt you, exalt you, exalt you. We magnify your name, Lord. Magnify your name. Magnify you, Lord God. We magnify you, magnify you. Be exalted, King of glory. Be exalted, King of glory. Be exalted, King of kings and Lord of lords. The Alpha and the Omega. The beginning and the end. The Lion of the tribe of Judah. Be exalted. Be exalted, be exalted, be exalted. Be exalted, hallelujah. Hallelujah. Be exalted. Be exalted. We lift you up, King of kings and Lord of lords. Worship your name, worship your name, worship your name, Lord. I exalt thee, I exalt thee, I exalt thee, O Lord, I exalt thee. I exalt thee, O Lord. I exalt your holy name. I bow the knees of my heart. Worship you. Worship you, worship you, worship you, Holy Lamb of God, Holy One of Israel, I worship you, I worship you. Holy Lamb, I worship you. Holy Lamb, I exalt you. Holy Lamb, I worship you. Worship you, I worship you, I worship you, worship you. Yahusha HaMashiach, worship your holy name. Exalt you, exalt you, exalt you, exalt you, exalt you. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
मेरी जान तेरी तिहाई, तन मेरा खुश्क साई। मेरी जान तेरी तिहाई, तन मेरा खुश्क साई। तुपने जमीन जलाई, मैं भी हूँ तेरा तिहाया। तड़के मैं तैनु ढूंढा, या रब मेरे खुदाया। तड़के मैं तैनु ढूंढा, या रब मेरे खुदाया। जो तेरी मेहरबानी बेहतर के जिंदगानी, जो तेरी मेहरबानी बेहतर के जिंदगानी। होवे मेरी जवानी वड्याई भी खुदाया। तड़के मैं तैनु ढूंढा, या रब मेरे खुदाया। तड़के मैं तैनु ढूंढा, या रब मेरे खुदाया। तड़के मैं तैनु ढूंढा, या रब मेरे खुदाया। तड़के राती जदों मैं सोना, राती जदों मैं सोना, तेरे ख्याली पौना, तेरे परां देहेठा मैं खुश रहना खुदाया। तड़के मैं तैनु ढूंढा, या रब मेरे खुदाया। तड़के मैं तैनु ढूंढा, या रब मेरे खुदाया। हालेलुया। लॉर्ड, वी लिफ्ट अप योर नेम दिस मॉर्निंग। लेट माय क्राई रीच योर थ्रोन। Let my cry reach your throne, O King of glory. For I seek you, for I long for you,
My heart and my flesh, they cry out for you. Lord, I seek your presence. I seek your presence. I seek your glory. I seek your splendor. I seek your majesty, O living God. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. I seek you, Lord. I seek you, Lord. I seek you, Lord. This morning I seek you, Lord. I seek you, Lord. Give me your presence in abundance. Give me your presence in abundance. And fill my heart with your wisdom. Make it overflow. Give me your presence. Show me your glory. I seek your glory, Lord. Your glory is what I seek, O Lord. Seek your glory, King of glory. O King of glory, I seek your glory. I seek your blessed face. Lord. Na khojo tera haath, bas ho loon tere saath. Is dil mein Masiha ho. Na sona mangun, na mangun chandi. Tera chehra main takta rahun. Na heera mangun, na mangun moti. Tera chehra main takta rahun. Tu aa, tu aa. Ruhe paak khuda vand aa. Tu aa, tu aa. Ruhe paak khuda vand aa. Tu aa, tu aa. Ae baap tuha zahir ho, zalal mein zahir ho. Tera chehra, tera chehra munawar ho. Na sona mangun, na mangun chandi. Tera chehra main takta rahun. Tua, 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 tua. Ruhe paak khuda vand aa. Tua, tua. Ruhe paak khuda vand aa. Tu aa, tu aa. Ruhe paak khuda vand aa. Tu aa,
तुआ रूह पाक खुदावंद। Lord, I seek you. Lord, I seek your presence. Lord, I pursue your glory. Lord, the pursuit of my life is your face. The pursuit of my life is your face. The pursuit of my life is your face, Jesus of Nazareth, O loving King of glory. I seek you, loving King of glory. I seek you. I seek you, loving King of glory. Loving King of glory, I seek you. Loving King of glory, I seek you. My heart is after you. My soul is after you. My whole being yearns for you. I thirst for you, Lord. I hunger for you, Lord. I yearn for you. My heart and my flesh, they cry out for you. When will I present myself before the Lord? That the Lord would let me ascend his holy hill. That the gracious Lord gracious Lord would allow me stand in his all the night, my hands and worshiping him. That the Lord would allow me hallelujah, that the Lord would qualify me through his blood. Come bless the Lord, all ye servants of the Lord, who stand by night in the house of the Lord. Lift up your hands in the holy place and bless the Lord. And bless the Lord. Come bless the Lord, all ye servants of the Lord, who stand by night in the house of the Lord. Lift up your hands in the holy place and bless the Lord. And bless the Lord. Come bless the Lord. Bless the Lord with me, everybody. मिलके मेरे संग याह की स्तुति करें, बर्रे की स्तुति करें. बेटा खुदा का तू एक लौता रूहे अकदस तुझ ही से आता, जीवन रोटी
तू जीवन दाता जीवन रोटी, तू जीवन दाता तेरा ही चर्चा करूं, यीशु तेरी पूजा करूं, यीशु तेरी पूजा करूं। ये सु आ ये सु आ ये सु आ ये सु आ। गाइए मेरे साथ। आँखों में सपने तेरे सजाऊं, दिल में मोहब्बत तेरी बसाऊं, तेरी सलीब की अजमत बताऊं, तेरी सलीब की अजमत बताऊं, तेरा ही चर्चा करूं, यीशु तेरी पूजा करूं, यीशु तेरी पूजा करूं। ये सु आ ये सु आ ये सु आ ये मशियाक यहुशा मशियाक यहुशा मशियाक। यहुशा मशियाक यहुशा मशियाक यहुशा मशियाक यहुशा मशियाक। यहुशा मशियाक यहुशा मशियाक यहुशा मशियाक यहुशा मशियाक। मशियाक यहुशा मशियाक यहुशा मशियाक यहुशा मशियाक यहुशा मशियाक
Yahusha Mashiach. Yahusha Mashiach. Yahusha Mashiach. Call upon his name. Yahusha Mashiach. Yahusha Mashiach. Father, in Yahusha Mashiach, we approach you. Father, through Yahusha Mashiach, we come before you. Father, Yahusha Mashiach is the way. Yahusha Mashiach is the door. Yahusha Mashiach is the access. Yahusha Mashiach is my life. Yahusha Mashiach is the very foundation of the universe. Yahusha Mashiach is the purpose of my life. Yahusha Mashiach is my lifeline. Yahusha Mashiach. I seek your glory. Yahusha Mashiach, I seek your face. Yahusha Mashiach, I long for you. I yearn for you, Yahusha Mashiach. Hallelujah. Yahusha, King of Glory. I seek you. Yahusha, I seek your glorious name. Yahusha, Yahusha, you are all I need. You don't only meet my needs, you are my need. Yahusha, I worship your name. I exalt you, Yahusha Mashiach. Oh, Son of David, have mercy on me. Oh, blessed Son of David, have mercy on me. Oh, blessed Son of David, have mercy on me. Oh, Yahusha Mashiach, blessed Son of David, have mercy on me. Yahusha Mashiach, Binai HaDavid, have mercy on me. Hallelujah. Barak Yahusha Mashiach, Binai HaDavid, have mercy on me. Hallelujah. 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 Barak Yahusha Mashiach, Binai HaDavid, Rachim. Hallelujah. Barak Yahusha Mashiach, Binai HaDavid, Rachim. Hallelujah. Barak Yahusha Mashiach, Binai HaDavid, Rachim. Hallelujah. Hallelujah. बर्तिमेई जो तिमेई का बेटा था, यरीहो नगर के फाटक के पास सड़क के किनारे बैठा भीख मांगता था। एक दिन जलाल का बादशाह वहां से गुजरा। उसने पूछा, कौन है? भीड़ ने किसी ने कहा, जीसस ऑफ नाज़रेथ। आपको मालूम वो क्या चिल्लाया जोर जोर से? वो ऐसे बोला, सुनिए, बराक यहुशा मशियाक, बिनाय हादावित रखेम। हालेलुया। ब्लेसेड यहुशा मशियाक, सन ऑफ डेविड, हैव मर्सी ऑन मी। व्हेन ही सेड सन ऑफ डेविड हैव मर्सी ऑन मी, Jesus stopped in his tracks.
The word says he stood still and he called the man unto himself. आप पुकारे उसे, वो रुक जाएगा वहीं, यीशु मसीह। वो यूनिवर्स में कहीं भी कुछ क्यों ना कर रहा हो, वो रुकेगा और वो आपको बुलाएगा। हालेलुया। पुकारे मेरे साथ, बराक यहोशा हमशियाक, बराक यहोशा हमशियाक, बिनय हादवित रखेम। हालेलुया। बराक यहोशा हमशियाक, बिनय हादवित रखेम। बोले मेरे साथ, बराक यहोशा हमशियाक, बिनय हादवित रखेम। Blessed Yahusha HaMashiach, Son of David, have mercy on me. Hallelujah. Hallelujah. खुदावंद यीशु मसीह उस अंधे को पुकारता है और आदेश देता उसे मेरे पास लाओ। हालेलुया। सुन ले अरज मेरी वालिया, खलो के दुखड़े सुनावा तेनो, दिला वाले रोके। अंधा बरतिमेई खुदावंद यीशु मसीह से ये कहता है, सुन ले अरज मेरी वालिया, खलो के दुखड़े सुनावा तेनों, दिला वाले रोके दुखड़े सुनावा तेनों, दिला वाले रोके। क्या कहता बरतिमेई यीशु मसीह से, इब्ने दाऊद मेरी बिगड़ी सवार जा, इब्ने दाऊद मेरी बिगड़ी सवार जा, अखियां तो अन्ना मैं बेड़ी मेरी तार जा, अखियां तो अन्ना हाँ मैं बेड़ी मेरी तार जा, हंजुआ दे हार दवा मैं तार चे पिरो के, हंजुआ दे हार दवा मैं तार चे पिरो के, दुखड़े सुनावा तेनों, दिला वाले रोके दुखड़े सुनावा तेनों, दिला वाले रोके। रहम करम दी नजर करम दी मेरे शाफी ने जो मारी है, अखियां चो मेरी ना बीनी बिहारी है, हुण यसु दी गवाही दवा चौंका चे खलो के, यसु दी गवाही दवा चौंका चे खलो के, दुखड़े सुनावा तेनों, दिला वाले रोके।
दुखड़े सुनावा तेनू दिल वाले रोके सुन लई अरज मेरी यसु नेड़े होके सुन लई अरज मेरी यसु नेड़े होके तेरी मैं गवाही दवा चौंका चे खलो के तेरी मैं गवाही दवा चौंका चे खलो के थैंक यू जीसस हालेलुया। भाई और बहनों, रोमी राज्य में रोम की सरकार लोगों को भीख मांगने की इजाजत नहीं देती थी। रोमी सरकार ने एक डिपार्टमेंट बनाया था जो लोग बिल्कुल मोहताज होते थे, कुछ कर नहीं सकते थे, अपनी रोजी रोटी कमा नहीं सकते थे। वो लोगों को वहाँ पे सर्टिफाई किया जाता था कि ये कुछ करने के लायक नहीं है, तो उन्हें सर्टिफिकेशन मिलती थी कि तुम भीख मांग सकते हो। रोमन गवर्नमेंट एक कपड़ा देती थी, वो ऑफिशियल कपड़ा होता था जिसे बिछा के लोग भीख मांग सकते थे, और एक कासा। तो जब खुदावंद यीशु मसीह ने अंधे बरतिमेई को आवाज लगाई, खुदावंद यीशु मसीह ने कहा इसे मेरे पास लाओ। कलाम में लिखा अंधे बरतिमेई ने अपना कपड़ा और कासा उठा के फेंक दिया। अभी उसकी आंखें खुली नहीं, लेकिन उसे पता लग गया अब मैं भीख नहीं मांगूंगा। अब खुदावंद यीशु मसीह मेरी आंखें खोल देंगे। और खुदावंद यीशु मसीह ने बरतिमेई की बार टिमाई सन ऑफ टिमाई हालेलुया उसकी आंखें खोल दी, और वो उछलता और कूदता हुआ यीशु मसीह की हमद करने लगा। हालेलुया। भाई और बहनों, वो हमें भी हमारी प्रार्थनाओं के उत्तर देगा, ब्रेक थ्रू देगा। कंसिस्टेंटली प्रार्थना करें। प्रार्थना में कंसिस्टेंसी ही कुंजी है। When there is consistency in your prayer, you pray continually and you do not quit. आप लगातार प्रार्थना करते हो और आप हिसाब नहीं छोड़ते हो, तो आपकी प्रार्थना प्रभु के पास अवश्य पहुंचती है। हालेलुया। तो मैं अब आपसे चाहता हूं अपनी आंखें बंद करके अपने जीवन के लिए प्रार्थना करें। प्रे फॉर योर लाइफ। सरेंडर योर लाइफ एट द फुट ऑफ द क्रॉस। यीशु मसीह के चरणों में अर्पण करें अपना जीवन। और भाई और बहनों, फिर अपने परिवार के लिए प्रार्थना करें। अपने जीवन की समस्याएं उसके चरणों में लाएं। सब अपने अपने जीवन के लिए दुआ मांगे। मांगू दुआ मेरे पिता यीशु मसीह के नाम से, सुन और इसे कबूल कर, सुन और इसे कबूल कर। यीशु मसीह के नाम से मांगू दुआ, मांगू दुआ।
मांगूं दुआ, मैं मांगूं दुआ, सुन और इसे कबूल कर, सुन ले इसे कबूल कर, यसु मसीह के नाम से। खोबादा लाहे ताना जागा लाहे देबे ने, शहीदा लादा ना बका नगारे गासे किते ने, मक्का लगा बाना जरा ही ते ले जेगा ना। Blessed be your name. Hallelujah. Blessed be your name. Blessed be your name, Lord. Blessed be your name. Blessed be your name. Blessed be your name. Hallelujah. Hallelujah. Lord, we come at the altar, and the altar is the cross of the Lord Jesus Christ. Lord, we lay our lives at your feet. Lay our lives at your feet, Lord. Lord, may you hearken unto our prayer. Hallelujah. खुदावन एक एक प्रार्थना बिनती को हम अपने महायाजक के चरणों में लाते हैं। जितनी लोग प्रार्थनाएं कर रहे हैं खुदावन, इन सब की प्रार्थना बिनतियों को महायाजक यीशु मसीह के चरणों में हम लेकर आते हैं। हमारा एक महायाजक है जो आसमानों के पार गया है, जो बाप के दाहिने हाथ बैठा हमारे लिए प्रार्थना करता है। भाई और बहनों, यीशु मसीह इंटरसीड करता है। हम यीशु मसीह के चरणों में लेकर आते हैं अपनी प्रार्थना बिनतियां। हालेलुया। खुदावंद, मैं प्रार्थना करता हूँ शालू गाबा के लिए, उसके घराने के लिए। खुदावंद, लॉर्ड, मे यू एक्नॉलेज हर फास्टिंग एंड मे यू रिवॉर्ड द फास्टिंग दैट शी हैज़ बीन डूइंग। लॉर्ड लॉर्ड, आई प्रे फॉर शांति मसी थापा। आई प्रे फॉर हर डॉटर खुशी। May you touch her, may you heal Khushi in the mighty name of Jesus completely. Lord, I lift up Hardeep Singh before you. I lift up Jaswant Singh before you. I lift up Robbie John before you. I lift up Sunita Guria Kansavar before you. Lord, I lift up Harjinder Pal this morning before you. Bahadur Singh Akash before you. Lord Amandeep Kaur. Lord, I lift up Bajwa family. I lift everyone before you, Lord. Pooja Bisht, I lift up before you, Lord. Lord, I lift up Vinod Christian from Canada before you. Lord God, I lift up Vinodni Christian from Canada before you. I lift up Darshan Singh and his household. I lift up Sahil from Pakistan before you. Lord Meenu Sood and her household, I present before you. Sonia Nair and her household, I present before you, Lord. Lord Pastor Rajia, I present her before you. Lord Mangal Thapa, may you touch him. Lord, I present to you Gulshan Singh. May your hand be upon him. I bring before you Harjeet Singh and Harjeet Singh's family. Lord, may you stretch forth your hand upon Lalit Mehra this morning. Open doors for Lalit Mehra. Give him breakthrough in his business. Lord, the money of our brother that is stuck in the deals, let the money flow to him. I say, Lord, that his finances will flow to him in the name of Jesus. Lord, I present to you your daughter Vinita Chopra and Hitesh Chopra from Australia. I cover them under your blood.
May you pour out your blessing upon them. And may you shower your grace and your favor upon them. Hallelujah. Lord, I pray in the name of Jesus that you bless Gurdeep Singh and his household. खुदावंद और भी जितने लोग ऑनलाइन हैं एक एक को तेरे खून में मैं छिपाता हूँ. हम अपने दिल तेरे चरणों में लाते हैं यीशु मसीह तेरे जलाली नाम में. आमीन. हालेलुया. परमेश्वर के वचन में परमेश्वर ने क्या आज्ञा दी है कंसर्निंग अवर हार्ट. परमेश्वर ने हमारे दिल के लिए कुछ इंस्ट्रक्शंस दिए हैं, कुछ कमेंडमेंट दिए हैं. और मैं आपको बताना चाहता हूँ, परमेश्वर कभी भी हमें सजेस्ट नहीं करता, परमेश्वर हमें आज्ञा देता है. और हमें परमेश्वर की आज्ञा को मानना है. तो मैं आपको कुछ बातें बताऊंगा, अद्भुत बातें. व्हाट डज द लॉर्ड से वी मस्ट डू टू अवर हार्ट. What is God's commandment concerning our heart? हमारे दिल के लिए परमेश्वर की क्या आज्ञा है. मैं पूरी बाइबल में से आपको बताऊंगा निचोड़ कि क्या आज्ञा है परमेश्वर की हमारे दिल के लिए. सबसे पहली बात, अप्लाई द हार्ट टू अंडरस्टैंडिंग. अब सुनिए ध्यान से, एक चीज है विजडम और दूसरी चीज है अंडरस्टैंडिंग. अंडरस्टैंडिंग विजडम से भी फाइन है. सोलोमन ने असल में विजडम मांगी, लेकिन अगर हम ध्यान से पढ़ेंगे तो उसने परमेश्वर से मांगी अंडरस्टैंडिंग, जिसे हम समझ कहते हैं. समझ बहुत जबरदस्त वरदान है परमेश्वर का. हमें अपने दिल के लिए प्रभु से मांगनी है अंडरस्टैंडिंग. क्या मांगना है? कि प्रभु हमें अंडरस्टैंडिंग दीजिए, दैट अवर हार्ट विल अंडरस्टैंड थिंग्स. सुनिए अब प्रोवर्ब नीति वचन उसका 23 अध्याय उसका 12 वचन सुने. अप्लाई दाइन हार्ट अन टू इंस्ट्रक्शन एंड दाइन ईयर टू द वर्ड्स ऑफ नॉलेज. अपने दिल को क्या अप्लाई करना है? इंस्ट्रक्शन. हालेलुया. क्या अप्लाई करना है? इंस्ट्रक्शन अप्लाई करना है, विजडम, अंडरस्टैंडिंग. हालेलुया. अपने दिल को अप्लाई कीजिए अंडरस्टैंडिंग. नीति वचन 2:2 पढ़िए, प्रोवर्ब चैप्टर नंबर 2:2. सुनिए क्या लिखा है प्रोवर्ब 2:2 नीति वचन 2:2 में. परमेश्वर कहता है, सो दैट दाउ इनक्लाइन दाइन ईयर अन टू विजडम एंड अप्लाई दाइन हार्ट टू अंडरस्टैंडिंग. वट डू यू हैव टू अप्लाई टू योर हार्ट? प्रोवर्ब 2:2 नीति वचन 2:2 अंडरस्टैंडिंग. विजडम को जब आप अप्लाई करेंगे तो आपको अंडरस्टैंडिंग चाहिए. विजडम की एप्लीकेशन बगैर अंडरस्टैंडिंग के नहीं होगी. तो आपको चाहिए अंडरस्टैंडिंग, सो दैट यू अंडरस्टैंड परमेश्वर के भेदों को, रहस्यों को, परमेश्वर की गति को, परमेश्वर की वेलोसिटी को, परमेश्वर के काम करने की विधियों को आप अंडरस्टैंड करें. सो अप्लाई अंडरस्टैंडिंग टू योर हार्ट. प्रोवर्ब 2:2 और प्रोवर्ब 22:17. प्रोवर्ब 22:17 सुने. बाउ डाउन दाइन हियर, अपने कान झुका. एंड हियर द वर्ड्स ऑफ द वाइज, और बुद्धि के शब्द सुन. एंड अप्लाई दाइन हार्ट अन टू नॉलेज. क्या लगा अपने दिल को? क्या अप्लाई कर? नॉलेज. अप्लाई नॉलेज टू योर हार्ट. प्रोवर्ब 22:17. दूसरी कमेंडमेंट क्या है परमेश्वर की दिल के लिए? दिल के लिए दूसरी आज्ञा क्या है? प्रोवर्ब नीति वचन उसका 2:2 और उसका 10 वचन आयत पढ़ें. प्रोवर्ब नीति वचन 2:10 पढ़ें क्या लिखा है. When wisdom entereth into thine heart and knowledge is pleasant unto thy soul.
हालेलुया। विजडम के लिए अपना दिल खोल, विजडम एंटर्स इनटू योर हार्ट। बुद्धि के लिए दिल खोलें, अपने दिल को बंद करें पाप के लिए, पाप के प्लेजर के लिए, बदकारी के लिए, गंदी बातों के लिए। अपना दिल बंद कर दीजिए गंदे कामों के लिए, चतुराई के लिए, चलाकी के लिए, ईर्ष्या के लिए, जलन के लिए, हरामकारी के लिए, जनाकारी के लिए, लुचपुने के लिए, जादूगरी के लिए, चुगली के लिए, निंदा के लिए। इन बातों के लिए दिल बंद करें और अपना दिल खोलें विजडम के लिए, ताकि विजडम से आपका दिल भर जाए। ओपन योर हार्ट टू विजडम। तीसरी कमैंडमेंट क्या है? कीप द कमैंडमेंट ऑफ गॉड। कहाँ? परमेश्वर की आज्ञाओं को कहाँ रखना है बताइए मुझे। कहाँ रखेंगे परमेश्वर की कमैंडमेंट? पढ़िए प्रोवर्ब 3:1, नीति वचन 3 और उसकी पहली आयत। प्रोवर्ब 3:1, माई सन फॉरगेट नॉट माई लॉ बट दाइन हार्ट कीप माई कमैंडमेंट। परमेश्वर की आज्ञाएं कहाँ रखनी है? अपने दिल में। कीप द कमैंडमेंट ऑफ द लॉर्ड इन योर हार्ट। अपने दिल में स्टोर करें परमेश्वर की आज्ञाएं। प्रोवर्ब 3:10, आपका दिल ट्रेजर होना चाहिए। आपने अपने घर में अलमीराज रखी होती है ना, सेफ रखी होती हैं। बहुत सारे लोगों के घर में सेफ होती हैं, अलमीराज होती हैं, और लोगों ने उनको लॉक लगाए होते हैं, और वो लॉक डिजिटल लॉक होते हैं और कोड होते हैं लॉक्स के, कई तरह के लॉक्स लगाए होते हैं। क्यों? आप ट्रेजर को अपने बेडरूम में या बहुत ही सेफ जगह छिपा के रखते हैं, क्योंकि उसके अंदर आपने कीमती चीज़ें रखी होती हैं। आप अपने जूते तो नहीं रखते उस सेफ के अंदर? आप किचन की सब्जियां तो नहीं रखते सेफ के अंदर? आप अपने गहने कीमती चीज़ें रखते हो? भाई और बहनों, सबसे कीमती है यहोवा का कलाम। उसके कलाम को वचन में लिखा है, प्रोवर्ब 3:1 में लिखा है, कीप राइट इन द सेंटर ऑफ योर हार्ट। अपने दिल में खुदा के कलाम को छिपा के रख। मैंने तेरे कलाम को अपने दिल के बीचों बीच रख लिया ताकि खुदावन में तेरा गुनाह ना करूं। आपको मालूम कौन लोग पाप में गिरते नहीं हैं? उनके सामने आती है जनाकारी, कि व्यभिचार करें, गंदे काम करें, गंदी तस्वीरें देखें, चोरी करें, झूठ बोलें। शैतान टेम्पटेशन लेके आता है गंदी, लेकिन वो गिरते नहीं। आपको मालूम क्यों? क्योंकि उन्होंने अपने दिल में यहोवा के कलाम को छिपा के रखा है। हालेलुया। आपका दिल जो है ना, जिर्मिया कहता है, बहुत ही डिसेप्टिव है। उर्दू की बाइबल में लिखा हीलेबाज है, चलाक है दिल। लोग कहते हैं ना कि मैं तो अपने दिल की सुनता हूँ। अगर आपका दिल क्रूस पे नहीं चढ़ाया गया, अगर आपके दिल का खतना नहीं हुआ, तो आपका दिल आपको बर्बादी की ओर लेके जाएगा। तो अपने दिल को भरो कलाम से। दिल में रखो कमैंडमेंट। 2:1, नीति वचन 4:4 पढ़ लो। नीति वचन 4:4, He taught me also and said unto me, let thine heart retain my word, keep my commandment and live. Hallelujah. Proverb 4:4, Niti Vachan 4:4 में लिखा है, उसने मुझे सिखाया और कहा कि तेरे दिल में मेरे कलाम बसे रहें, मेरा कलाम बसा रहे और मेरी आज्ञाओं को मान और जिंदा रहे। जब तक आप परमेश्वर की आज्ञा में बने रहोगे, आप जीवित रहोगे। हालेलुया। एक और वचन पढ़ लीजिए, इसी का 4:21 पढ़ लीजिए। प्रोवर्ब 4:21, माई सन अटेंड टू माई वर्ड्स, इंक्लाइन दाइन ईयर अन टू माई सेइंग। 21 वचन, लेट देम नॉट डिपार्ट फ्रॉम दाइन आईज, कीप देम इन द मिड्स ऑफ दाइन हार्ट। कहाँ रख कलाम को? प्रोवर्ब 4:20-21, दिल के बीचों बीच रख मेरे कलाम को। हालेलुया। प्रोवर्ब, नीति वचन 4:20-21,
परमेश्वर के कलाम को दिल के बीचों बीच में रख। हालेलुया। चौथी आज्ञा क्या है परमेश्वर की आपके दिल के लिए? आपके दिल के लिए परमेश्वर की चौथी आज्ञा है कि परमेश्वर के कलाम को दिल की तख्तियों पे लिख। कहाँ लिखना है? दिल की तख्ती पे लिख। पढ़िए प्रोवर्ब 3:3, नीति वचन 3:3, लेट नॉट मर्सी एंड ट्रूथ फॉरसेक दी, बाइंड देम अबाउट दाई नेक, राइट देम अपॉन द टैबलेट ऑफ योर हार्ट। मेरे कलाम को अपने दिल की तख्ती पे लिख, यहोवा परमेश्वर की आज्ञा है। कहाँ लिखना है परमेश्वर के कलाम को? नीति वचन 3:3, प्रोवर्ब 3:3, अपने दिल की तख्ती पे लिख। हालेलुया। पांचवी आज्ञा क्या है परमेश्वर के आपके दिल के लिए? अपने पूरे दिल से परमेश्वर पे भरोसा कर। पूरे दिल से, आधे से नहीं, 90% से नहीं, होल हार्टेडली, पूरा दिल अपने दिल को खींच के ला खुदावंत की ओर। हालेलुया। पूरे दिल से खुदावंत पे भरोसा कर। प्रोवर्ब नीति वचन 3:5 पढ़ो, ट्रस्ट इन द लॉर्ड विद ऑल योर हार्ट। पूरे दिल से ट्रस्ट कर। आप परमेश्वर के ऊपर भरोसा अपनी अपने अपनी इंटेलेक्ट से नहीं करते हो, अपने दिमाग से नहीं करते परमेश्वर पे भरोसा। आप परमेश्वर पे भरोसा करते हो दिल से और तहे दिल से, जिसे उर्दू में कहते हैं। परमेश्वर पे क्या कर? भरोसा कर पूरे दिल से। हालेलुया। नीति वचन 7 निकालिए, 7 प्रोवर्ब चैप्टर नंबर 7, और पढ़ें इसका वर्स नंबर 2, कीप माई कमैंडमेंट एंड लिव एंड माई लॉ एज द एप्पल ऑफ योर आई। मेरी आज्ञाओं को मान, नीति वचन 7:2, और जीवित रह। हालेलुया। और उन्हें अपनी आंख की पुतली बना। आंख की पुतली आपकी क्या चीज होनी चाहिए? यहोवा का कलाम। हालेलुया। परमेश्वर और क्या आज्ञा देता आपके दिल के लिए? परमेश्वर क्या आज्ञा देता है? अपने दिल की चौकसी कर। सबसे बढ़ के अपने दिल पे ध्यान रख कि तेरा दिल भटक तो नहीं रहा है, तेरा दिल शरीर की अभिलाषा के पीछे तो नहीं भाग रहा है, तेरा दिल आँखों की अभिलाषा के पीछे तो नहीं भाग रहा है, तेरे दिल में गुरूर तो नहीं आ गया, तेरा दिल संसार से मोहब्बत तो नहीं करने लगा है। गाहे बहाए अपने दिल की चौकसी करें, इंस्पेक्शन करें अपने हार्ट की, किधर जा रहा आपका दिल। लिखा है परमेश्वर की छठी आज्ञा है, अपने दिल की चौकसी कर। 4:23 नीति वचन 4:23 पढ़ें, कीप दाई हार्ट विद ऑल डिलीजेंस। अपने दिल से पूरी अपने यतन से अपने दिल की रक्षा कर, फॉर आउट ऑफ इट आर द इश्यूज ऑफ लाइफ। अपने रक्षा कर अपने दिल की, क्योंकि दिल से जिंदगी के चश्मे बहते हैं। आपके दिल से या तो अच्छे चश्मे बहेंगे जिंदगी के, या आपके दिल से बुराई के चश्मे बहेंगे, या आपके दिल से रोशनी निकलेगी या आपके दिल से अंधेरा निकलेगा। तो ये आपको अपने दिल की चौकसी करनी है। हालेलुया। प्रोवर्ब 4:23, सातवीं बात क्या करनी है आपको? परमेश्वर की आज्ञाएं अपने दिल के ऊपर ऐसे बांधनी है जैसे ताबीज बांधते हैं। लोगों ने ताबीज बांधे होते हैं ना अपने बाइसेप्स के ऊपर, डौलों पे, कमर के संग। ये सब बातें कहाँ से चोरी की गई? परमेश्वर के कलाम से। जूश लोग ऐसे बांधते थे खुदा के कलाम को। अब तो लोग तवीज़ों के अंदर जादूगरी लिख के बांधते हैं ना, बिल्ली के खून से, उल्लू के खून से टोने लिख के। लेकिन पहले यहोवा के कलाम को लिख के बांधा जाता था। हालेलुया। तो क्या कहता है परमेश्वर का कलाम?
अपने दिल पे तवीज़ बांध खुदा के कलाम के, बाइंड द कमेंडमेंट्स अपॉन योर हार्ट। हालेलुया। प्रोवर्ब 6 नीति वचन 6 उसका 21, प्रोवर्ब 6 का 21 पढ़ें। सुनिए क्या कहता है खुदावंद का कलाम। बाइंड देम कंटिन्यूअली, बाइंड देम अपॉन दाइन हार्ट एंड टाई देम अबाउट दाइन नेक। परमेश्वर के कलाम को अपने दिल पे तावीजों की तरह बांध ले और अपने गले का हार बना। हालेलुया। ये परमेश्वर की आज्ञा आपके दिल के लिए। और परमेश्वर की आठवीं आज्ञा क्या है? परमेश्वर की आठवीं आज्ञा है, दिल में अपने, तेरे दिल में लस्ट ना हो। लस्ट समझते हैं? गंदी ख्वाहिशें तेरे दिल में ना हो, ईवल डिज़ायर तेरे दिल में ना हो। दिल में लस्ट मत रख। 6:25 पढ़ लीजिए, प्रोवर्ब 6:25 पढ़िए जल्दी से। प्रोवर्ब 6:25, लस्ट नॉट आफ्टर हर ब्यूटी इन दाइन हार्ट। एक औरत को देख के, उसकी खूबसूरती को देख के, उसके जिस्म के अंगों को देख के शैतान तेरे दिल में लस्ट लाएगा। गंदी वासना, अपने दिल में गंदी वासना ना रख। औरत के लिए भी यही हुक्म है, पुरुष को देख के लस्ट मत कर। पुरुष के लिए भी ये आज्ञा, औरत को देख के लस्ट मत कर। अपने दिल को लस्ट की गंदगी से मत भर। ये परमेश्वर की कमेंडमेंट है आठवीं। नौवीं कमेंडमेंट आपके दिल के लिए क्या है? डू नॉट इनक्लाइन टू सिन। अपने दिल को पाप की ओर मत मोड़। डू नॉट डायरेक्ट योर हार्ट टूवर्ड सिन। पाप की ओर अपने दिल को मत मोड़। पढ़िए 7th chapter ऑफ प्रोवर्ब वर्स नंबर 26, 7:26। सुन लीजिए, मैं आपको कुछ वचन पढ़ देता हूँ, 25 और 26 पढ़ता हूँ। लेट नॉट दाइन हार्ट डिक्लाइन टू हर वे, गो नॉट एस्ट्रे इन हर पाथ। ये वेश्या औरत की बात कर रहा है परमेश्वर का कलाम। अपना दिल उसके रस्तों पे मत लगाना उस औरत के, और भटक के उसके मार्गों में मत जाना। लेट नॉट दाइन हार्ट डिक्लाइन टू हर वेज, गो नॉट अस्ट्रे इन हर पाथ, फॉर शी हैथ कास्ट डाउन मैनी वूंडेड, ये मैनी स्ट्रॉन्ग मैन हैव बीन स्लेन बाय हर। हालेलुया। अपने दिल को पाप की तरफ मत मोड़। दसवीं आज्ञा क्या है परमेश्वर की? एक ऐसा दिल तेरे अंदर हो जिसमें समझ हो, समझदार दिल, मूर्ख दिल ना हो। लोगों के दिल मूर्ख होते हैं, फूहड़ता से भरे होते हैं। परमेश्वर चाहता है तेरे दिल के अंदर क्या हो? बुद्धि हो, ज्ञान हो। 9:5 पढ़ें, प्रोवर्ब 9:5, प्रोवर्ब 9:5। कम ईट, 4 से पढ़ें, प्रोवर्ब 9:4 और 5 को। Whoso is simple, let him turn in hither. For as for him that want, come eat my bread. Forsake the foolish and live. Go in the way of the understanding. अपने दिल को कौन से राह पे लगा? समझ के, बुद्धि के। पाप के राह पे अपने दिल को मत लगा, खुदावंद का कलाम कहता है। हालेलुया, हालेलुया। 9:5 और 6 पढ़ लीजिए। हालेलुया। परमेश्वर की 11वीं आज्ञा क्या आपके दिल के लिए? बुद्धिमान, बुद्धि हासिल कर, तेरा दिल बुद्धि से भर जाए। बुद्धि से पढ़िए 11:29, प्रोवर्ब 11
verse number 29. Proverb 11, verse number 29. He that troubleth his own house shall inherit the wind. The fool shall be servant to the wise of heart. There is a person who is wise of heart, and there is a person who is fool of heart. There is a wise heart and there is a foolish heart. So the word says, be wise. Isi ka, 16 ka, 16 ka, Proverbs 16 ka 21 padhe. Proverbs 16 and 21. Padhiye. Buddhi wala heart, 16 ka 21. The wise in heart shall be called prudent. जिसका दिल बुद्धि वाला है वो prudent होगा. Prudent समझते हैं आप, समझदार, excellent इंसान. And the sweetness of his lips increaseth learning. उसके होठों से बुद्धि की बातें टपकेंगी जैसे शहद टपकता है. जिसका दिल कैसा है, wise heart है जिसका, foolish heart नहीं है. इस व्यक्ति का heart कैसा है, बुद्धि से भरा हुआ हार्ट है. 12 का 23 भी एक वचन पढ़ देता हूं आपके लिए. प्रोवर्ब 12:23. प्रोवर्ब्स 12 वर्स नंबर 23. सुने क्या कहता प्रभु का कलाम. ए प्रूडेंट मैन कंसीलेथ नॉलेज, बट द हार्ट ऑफ फूल प्रोक्लेमेथ फूलिशनेस. एक फूलिश हार्ट है, एक वाइज हार्ट है. आपका हार्ट वाइज हो, फूलिश नहीं. हालेलुया. 12वीं आज्ञा क्या है, 12th कमेंडमेंट ऑफ द लॉर्ड फॉर योर हार्ट. 12वीं कमेंडमेंट आपके दिल के लिए यहोवा की क्या है, बी वाइज. और 12वीं है रिटेन विजडम, बुद्धि को रिटेन कर, तेरे अंदर बुद्धि वास करे. ये नहीं थोड़े दिन बुद्धि में चला बाद में मूर्खता के काम करने लगे. रिटेन विजडम, अपने अंदर बुद्धि को संभालो. अब कहाँ पे, अपने दिल के अंदर. 12 इसका 14 चैप्टर और 33 वर्स. प्रोवर्ब 14 एंड 33. देखे क्या कहता प्रभु. विजडम रेस्टेथ इन द हार्ट ऑफ हिम That hath understanding. जो समझ वाला है उसके दिल में विजडम वास करती है, डेरा डाल के रहती है. विजडम विल dwell इन योर हार्ट इफ यू हैव अंडरस्टैंडिंग. विजडम एंड अंडरस्टैंडिंग गो हैंड इन हैंड. अगर विजडम है आपके अंदर, तो अगर आपके अंदर अंडरस्टैंडिंग है तो विजडम आपके दिल में डेरा डाल के रहेगी. विजडम कभी आपको छोड़ेगी नहीं. आपका दिल विजडम की ड्वेलिंग प्लेस होना चाहिए. हालेलुया. 13th कमेंडमेंट क्या है, 13वीं आज्ञा पढ़िए. प्रोवर्ब 15:13-15 क्या है. 13वीं आज्ञा नीति वचन 15 का 13 और 15 वचन पढ़ें. अपने दिल में आनंदित हो जाएं. दिल के अंदर क्या होना चाहिए आपके, आनंद. 15 का 13 पढ़ें. प्रोवर्ब 15 वर्स नंबर 13. ए मैरी हार्ट मेकेथ अ चीयरफुल कॉन्टिनेंस. एक दिल जो आनंद से भरा है वो चेहरे को चमकाएगा. आपके दिल में ना जब दर्द होगा, गम होगा, आपका दिल के अंदर डिप्रेशन होगा, आपका चेहरा मुरझाया होगा, लेकिन जब यहोवा का आनंद आपके दिल में उमड़ रहा होगा आपका चेहरा चमकेगा. हालेलुया. अपना दिल खुशी से भरा रखे, यहोवा के आनंद से. ये आनंद भाई और बहनों संसार की चीज़ों से नहीं मिलता है, संसार के धन दौलत से, मटेरियल चीज़ों से नहीं मिलता है. ये यहोवा की हजूरी से मिलता है. ये जो मैरी हार्ट है ना, ये जब यहोवा आपके दिल में आता है तब आपके हार्ट के अंदर ये खुशी आ जाती है. हालेलुया. तब आपका दिल आनंद से भर जाता है. हालेलुया.
परमेश्वर की 14वीं आज्ञा क्या है आपके दिल के लिए? पढ़िए 15 का 29, प्रोवर्ब 15 इसका 29, नीति वचन 15 का 29 पढ़ें। द लॉर्ड इज फार फ्रॉम द विकेड बट ही हियरेथ द प्रेयर ऑफ द राइचियस। हालेलुया। इसका 28 पढ़ दें, 28 प्रोवर्ब 15 का 28, द हार्ट ऑफ द राइचियस स्टडीथ इन एंसर। जो बंदे के दिल में, फिर से पढ़ लें, बहुत गहरा वचन है, द हार्ट ऑफ द राइचियस, धर्मी इंसान जो है, जो प्रभु के मार्गों में चलता है, सीधे मार्गों में चलता है प्रभु के, उसका दिल स्टडी करता है, अध्ययन करता है। बहुत सारे लोग कहते हैं ना जी, वो नहीं जी असी तो बस खड़े हो जीदा, प्रभु आपे कलाम सानू दे दूंगा। देखिए ऐसा कहीं भी नहीं लिखा। प्रभु यीशु मसीह ने कहा, जब लोग तुम्हें पकड़ के अदालतों में ले जाएं, पंचायतों में ले जाएं, तब तुम मेडिटेट मत करना, मेरा आत्मा बोलेगा। जब लोग तुम्हें पकड़ेंगे, जेलों में डालेंगे, अधिकारियों के आगे लेके जाएंगे, तब मेरा रूह तुम्हारे मुंह से बोलेगा। लेकिन प्रभु का कलाम कहता है, स्टडी टू शो दाई सेल्फ अप्रूव्ड अनटू गॉड। परमेश्वर के कलाम का अध्ययन कर, स्टडी कर, खुदावंद के कलाम की स्टडी कर। तो प्रोवर्ब 15 के 28 में लिखा है, द हार्ट ऑफ द राइचियस स्टडीएथ टू एंसर। अध्ययन करता है, पढ़ाई करता है दिल, और आंसर ढूंढता है, ज्ञान ढूंढता है, समस्याओं के हल ढूंढता है। बट द माउथ ऑफ द विकेड पोरेथ आउट ईवल थिंग। पर दुष्ट बंदे के मुंह से बुरी बातें निकलती हैं। धर्मी का दिल खोज करता है, कलाम की खोज करता है, परमेश्वर के मार्गों की खोज करता है, जीवन की चुनौतियों के जवाब तलाशता है परमेश्वर के कलाम में से। लेकिन मूर्ख अपने मुंह से, दुष्ट अपने मुंह से मूर्खता की बातें करता है। तो अपने दिल को ऐसा बनाएं कि आपका दिल स्टडी करे। 15th कमेंडमेंट क्या है? दिल में परमेश्वर का ज्ञान भरिए, नॉलेज भरिए। हालेलुया। 18 का पढ़िए 15 वचन, प्रोवर्ब 18 एंड रीड वर्ड्स नंबर 15, 18 का 15, 18 का 15 पढ़ें, प्रोवर्ब 18 वर्स नंबर 15, द हार्ट ऑफ द प्रूडेंट गेटेथ नॉलेज। प्रूडेंट जो इंसान है उसका दिल ज्ञान हासिल करेगा। ये संसारिक ज्ञान नहीं है, ये यहोवा का ज्ञान है। 15 वचन, ए द हार्ट ऑफ द प्रूडेंट गेटेथ नॉलेज एंड द ईयर ऑफ द वाइज सीक नॉलेज। दिल और कान धर्मी बंदे के बुद्ध ज्ञान की तलाश करते हैं। तो अपने दिल को ज्ञान से भरिए। 16th आज्ञा क्या है? 16वीं आज्ञा पढ़िए 23 का 12, 23 अध्याय उसका 12 वचन, सुने क्या लिखा है, अप्लाई दाइन हार्ट अन टू इंस्ट्रक्शन। अपने दिल को इंस्ट्रक्शन से भरिए। ये इंस्ट्रक्शंस क्या हैं? ये हैं हिदायतें यहोवा की, यहोवा की आज्ञाएं, यहोवा की विधियां, यहोवा के मार्ग, टेस्टमनीज, यहोवा के स्टैच्यूज, आज क्या करें, इंस्ट्रक्शंस। और 17वीं कमेंडमेंट क्या है? यहोवा परमेश्वर की। अपने दिल में क्या ना करें? दुष्टों को देख के डाह ना करें। दुष्ट लोगों को देखते हैं आप, उनकी उनके जीवन को देख के डाह ना करें। प्रोवर्ब 23 का 17 पढ़ें, 23 वर्स नंबर 17 क्या कहता है प्रभु? 17वीं आज्ञा, डू नॉट एनवी सिनर्स इन योर हार्ट। अपने दिल में जले ना दुष्टों को देख के। 17 वचन पढ़ें, प्रोवर्ब 23:17, लेट नॉट दाइन हार्ट एनवी सिनर्स।
एनवियस मत हो पापियों को देख के, बट बी दाओ इन द फियर ऑफ द लॉर्ड ऑल द डे लॉन्ग। अपने दिल में क्या रखें, यहोवा का भय, यहोवा के डर में चलें दिन और रात यहोवा के आगे। डू नॉट एनवी सिनर्स। इन 18वीं आज्ञा, आखिरी आज्ञा बता रहा हूं आपको, पढ़िए। एटींथ कमैंडमेंट परमेश्वर की, हालेलुया। एटींथ कमैंडमेंट, आखिरी कमैंडमेंट। पूरे बाइबल में नीत, पूरे प्रोवर्ब की स्टडी है ये। मैंने पूरे प्रोवर्ब की स्टडी है ये, सारे प्रोवर्ब की। प्रोवर्ब नामक पुस्तक में सबसे अधिक दिल के विषय में परमेश्वर ने ज्ञान दिया है। तो 18th कमैंडमेंट है, गिव योर हार्ट टू विजडम, ऑलवेज लेट योर हार्ट रन फॉर विजडम। 23rd प्रोवर्ब, उसका 26 वर्स, 23rd 26, माई सन गिव मी दाइन हार्ट। क्या कहता है परमेश्वर, मेरे पुत्र मुझे अपना दिल दे दे। हालेलुया। किसे दिल देना है, परमेश्वर को। एंड लेट दाइन आईज ऑब्जर्व माई वेज, मेरे राहों पे अपनी आंखें लगा और मेरे पुत्र अपना दिल मुझे दे। हालेलुया। तो भाई और बहनों, ये परमेश्वर की आज्ञाएं हैं आपके हार्ट के लिए। आज पूरा दिन इन पे मनन कीजिए। ये जो मैंने वचन आपको दिए हैं स्क्रिप्चर प्रोवर्ब की बुक में से हार्ट के ऊपर, इनको मेडिटेट करें। अगर हो सके तो ये 18 पॉइंट लिख के, आयतें लिख के अपने घर में टांगें, अपने बच्चों को सिखाएं, अपने परिवार को सिखाएं, ये सारी वर्सेस याद करें। हालेलुया। ऐसे हम परमेश्वर के कलाम में जीते हैं। वी लिव इन द वर्ल्ड एज वी चेरिश, हम परमेश्वर के कलाम को चेरिश करते हैं। हालेलुया। सो दिस इज हाउ वी ग्रो इन द वर्ल्ड। राइट डाउन ऑल दीज 18 थिंग्स दैट गॉड कमेंड्स। दिस इज द कमेंडमेंट ऑफ द लॉर्ड कंसर्निंग अवर हार्ट, वट अवर हार्ट शुड डू, वट शुड बी स्टोर इन अवर हार्ट, हाउ शुड बी कीप अवर हार्ट, वट वी शुड कीप अवे फ्रॉम अवर हार्ट, वट वी शुडंट इंडल्ज, वट वी शुड इंडल्ज। सो दीज आर 18 थिंग्स एंड देर आर मोर देन 32 स्क्रिप्चर्स। इन्हें याद करें, बोलें प्रार्थना में। हालेलुया। उसके मार्गों पे ध्यान रखें यहोवा के, और विजडम अपना दिल दे दें यहोवा को। बुद्धि से, ज्ञान से, समझ से, प्रकाश से अपने दिल को निरंतर भरते जाएं। हालेलुया। लॉर्ड वी ब्लेस योर नेम, लॉर्ड वी प्रेज योर नेम, लॉर्ड वी ग्लोरिफाई यू। हालेलुया। हालेलुया। मेरे दिल दे बगीचे विच आ जा ए यसू प्यारे तू, इस दिल नू कर ले अपना, एदा वाली हो जा तू। मेरा दिल है यसू दा बगीचा, एदा फल ओनू अज देवा, मोहब्बत दे कम मैं करा, सच्चाई दी बोली बोला। मेरे दिल दे बगीचे विच आ जा लॉर्ड, माई हार्ट बी योर गार्डन। लॉर्ड यू लव द गार्डन, यू यूज टू कम इन द गार्डन ऑफ ईडन, व्हेन द कूल ब्रीज विल ब्लो, दैट कूल ब्रीज वॉज योर प्रेजेंस।
you used to come in that cool breeze. The cherubim, the seraphim used to bring your throne. And you used to come in the garden. You have always loved gardens. You created my heart. Turn my heart into a beautiful garden. Let there be good, pleasant, beautiful, very, very attractive flowers in my heart. Let the beautiful aroma delight your heart, Lord. Let the flowers of my heart, the plant, the greenery, Lord, the rivers that flows there in my heart, please you. May you come, Lord. May you come in the garden. The mountain of spices is there in my heart, Lord. Where you take me, where you draw me, Lord. Lord, I pray in the name of Jesus. It is all about heart. It is heart, Lord, where you want to dwell. So take my heart, Lord. I give my heart for your instructions. Let my heart be loaded with understanding, with wisdom. Let my heart be captured by the spirit of the fear of the Lord. Lord, let there be your way in my heart. Your wisdom, Lord. Your light shining through my heart. Your righteousness, your holiness, your purity dwelling richly in my heart. Take my heart, Lord. I give you my heart. I give you my heart. I give you my soul. Make my heart a garden where Jesus comes, where the presence of my Father, Adonai Yahuwah Sabayo, Kadush, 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 Adonai Yahuwah Sabayo, Kadush, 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 Adonai Yahuwah Sabayo, Yahusha Mashiach, Ruha Kakadosh, Your presence, Your holy presence, King of Glory, Your holy presence dwells in my heart. Hallelujah. Hala rabana sekete lezegitana. Sagadala jagama karagatala. Rele legezana zagama karagatete nitirala. Hala latagatana shatalete telekono zorozala. Shegede de dene zegibala kala shakatana. Dere dege dene shakete lezegibana hele legezana. Makana garagazala teke nekere gezele teke mono hili hitini. Hallelujah, hallelujah. Cleanse my heart, Lord. Remove all impurities. Remove everything that displeases you. That is in my heart. Remove everything that dishonors you in my heart. Lord, let the way to Zion be in my heart. Let the music of heaven be in my heart. Let the psalms dwell there richly, hymns and spiritual songs. And let there be the presence of the Lord Jesus of Nazareth. Let the throne of Yahusha HaMashiach be in my heart. Let the Ark of the Covenant shine radiantly. And let there be the blood in my heart, the holy sacred blood of Yahusha HaMashiach. Hallelujah. Lord, this morning I surrender to you. I bring my family at the foot of the cross. Lord, under the stream of the blood, my three sons, my spouse, my mother, my brothers, their household. And even, Lord, I bring everybody that is online. Every person. Hardeep Singh, Minu Sood, Shalu Gaba, Sonia Nar, Sahil from Pakistan, Bahadur Singh Akash, Jasveer Singh Surinder, Vinod Krishan from Canada, Shanti Thapa and their daughter Khushi, Sukhvinder Sukha, Lalit Mehra,
Lord, just one thing. Tanuja Seth and her husband and her family, her business. Darshan Singh and his household. Jaswant Singh and his household. Bahadur Singh Akash and his family. Amandeep Kaur and entire family. Hallelujah. Hardeep Singh, Lord. Lord, Sonia, Sunita Guria Kanswar. Lord God, I present them all before you. Khudavan, hamare dil badal. Hallelujah. Agnes Lal and her family. Jaswant Singh, bring them all before you, Lord. Hamara dil balwa na kare. Hamara dil dhokhe baaj na ho. Khudavand, William Massey from UK, I cover them, bring them all. Work in the heart of your people. Make the heart of your people beautiful. Absolutely neat and clean. And very much identical to the blessed heart of our King. Just like the heart of our Lord Jesus of Nazareth. Hallelujah, tera dhanyavad ho. Dhanyavad Khudavan. Aaj ka din tere hazur mein gujre. Khudavan, ye upwas dikhave ke liye nahi, ritual ke liye nahi, adambar ke liye nahi. Ye upwas tere nazdeek aane ke liye Khudavan. कि हम तेरे और करीब आएं, तेरे और चरणों में बैठें खुदावन, तुझे और जानने पाऊं मैं खुदावन, तेरी हजूरी में आगे बढ़ने पाऊं. यू एक्सेप्ट दीज फास्टिंग इन हेवन एंड रिवॉर्ड देम. लॉर्ड, दिस मॉर्निंग वंस अगेन आई प्रे फॉर लैरी लॉरेंस कोल. ही हैज़ माय मनी लॉर्ड, प्लेंटी ऑफ मनी, एंड ही हैज़न्ट केप्ट हिज प्रॉमिस. देयर थिंग्स Lord, that were ordained in your presence. Lord, it was done in your presence. Lord, I know, I prayed that you would summon Larry in the Supreme Court. And Lord, I cover myself under the blood of the Lamb. I humble myself that I present myself in your Supreme Court. Lord, that you summon him and all who are connected, Lord, that you send a verdict from your Supreme Court. O righteous judge, O righteous judge, I come before you. May the blood of Yahusha speak to you now. Blood of Yahusha would give a testimony on behalf of your servant. Lord, Lord, the cloud of witnesses will give a testimony. The perfected saints in glory, they will give a testimony on behalf of your servant. Numerous angels and Lord, the holy beings, the watchers, the divine council that sit in the heaven, Lord, the church of the firstborn, my patriarchs Abraham, Isaac and Jacob, Lord, they defend me. Noah, Enoch, Seth, Elijah, Elisha, Isaiah, Jeremiah, Ezekiel, Daniel, Obadiah, Jonah, Micah, Nahum, Habakkuk, Zephaniah, Zechariah, Malachi, Lord, Micaiah, they defend me, Lord, and my advocate Jesus, my legal attorney Jesus, rise up and defend me. Bring the breakthrough, Lord. Let this breakthrough come, Lord, by the power of your Holy Spirit. Let it manifest. Lord, I also pray for your people, those who are seeking breakthrough. Khudavan, tere log jo apni prarthnaon ke uttar cha rahe hain, aap mein se jo jo prarthna kar rahe hain, aapki prarthnaen held up hain, unka jawab nahi aaya. Aaj hum prarthna karne ja rahe hain ki Pita Yeshu Masih ke naam mein उन प्रार्थनाओं का उत्तर दे जो तेरे लोगों की प्रार्थनाएं रुकी हैं खुदावंद हेवनली रेल्म में. खुदावंद, उन्हें खोल, ब्रेक थ्रू दे तेरे लोगों को यीशु मसीह के जलाली नाम में. इन उपवासों के दौरान ही हम मिरकल्स देखें खुदावंद. थैंक यू, आई ब्लेस यू लॉर्ड. खुदावंद, मैं अपने घर के चारों ओर और तेरे इन तमाम अजीज़ों के घर के चारों ओर
जितने लोग ऑनलाइन हैं, तेरे लहू की बाढ़ बांधता हूँ, तेरे फरिश्तों का बाड़ा बांधता हूँ, तेरे कलाम, तेरा कलाम जो बकलर है उसे खोलता हूँ, और खुदावंद आग की दीवार खड़ी करता हूँ, तेरा धन्यवाद। जितने लोग उपवास रख रहे हैं सबको बल दे, सामर्थ दे, और खुदावंद सबको अपना जलाल दिखा, तेरा नाम ऊंचा हो, यीशु मसीह के जलाली नाम में, आमीन। हालेलुया, सबको जय मसीह की। और हम लोग कुछ काम करेंगे आने वाले दिनों में, जो लोग स्लम्स में रहते हैं, झुग्गियों में रहते हैं, मेरे दिल में प्रभु डाल रहा है उनको कुछ खाना या उनके बच्चों के लिए कुछ सामान हम खरीद के दें। तो अगर आपसे खुदावंद बात करे, जब हम जब जूश लोग उपवास रखते हैं वो भेंटें देते हैं खुदावंद को, दे सो अ सीड व्हेन दे फास्ट। यदि आप लेस फॉर्चुनेट लोगों के लिए, ये प्रभु के लोग हैं, झुग्गियों में, झोंपड़ियों में बहुत सारे ट्राइबल लोग हैं जो प्रभु पर विश्वास करते हैं, जिन्होंने प्रभु को जीवन दिया है, रैग पिकर्स हैं, कुछ लोग माला बना के बेचते हैं, कुछ लोग ऐसे हैं जो कानों की मैल निकालते हैं वो प्रभु में आए हैं, कुछ लोग ऐसे हैं जो बहुरूपीय बनते हैं वो भी प्रभु में आए हैं, कुछ लोग हैं जो छोटे छोटे काट बनाते हैं, गड्ढे से बना के उनमें ही रहते हैं, वो लोग भी प्रभु में आए हैं, कुछ लोग हैं जो लोहे का काम करते हैं जगह जगह घूम के, वो भी प्रभु में आए हैं, कुछ लोग भीख मांगते हैं वो भी जगह से जगह जाते हैं वो भी प्रभु में हैं। तो ऐसे बहुत सारे ट्राइबल लोगों में मैं सेवा के लिए जाता हूँ, सैकड़ों ग्रुपों के अंदर प्रभु मुझे लेके गया, इनमें से हज़ारों हज़ारों लोग प्रभु में आए हैं। तो अभी मैं कुछ काम करना चाहता हूँ झुग्गी और ऐसे ट्राइबल लोगों के बीच में जा जाके, प्रोवाइडिंग देम फूड, क्लोथ्स एंड अदर थिंग्स। तो अगर आपसे प्रभु बात करे तो आप बीज बोना, प्लीज़ कान से सुन के दूसरे कान से मत निकालना, बोना ज़रूर प्रभु के लिए, वट एवर गॉड एनेबल्स यू, जो कुछ प्रभु आपको बल दे बोइएगा। तो फास्टिंग, उपवास के अंदर ये काम करना बहुत अद्भुत है और बहुत बड़ी ब्रेक थ्रू मिलती है जीवन में इससे। यू ड्रॉ द अटेंशन ऑफ हेवन बाय डूइंग थिंग्स एज दे आर रिटन इन द वर्ड ऑफ गॉड। तो उसके लिए आप कुछ भी आपके दिल में प्रभु डाले आप बोना चाहें, प्लीज़ मुझे मैसेज कीजिएगा, और हम उपवास ख़त्म होने के बाद योम किपुर सेलिब्रेट करके प्राश्चित के दिन, उसके बाद झुग्गी झोपड़ी वाले लोगों में हम जगह जगह जाएंगे कुछ दिन के लिए। दिस इज़ हाउ द लॉर्ड इज़ लीडिंग मी। तो परमेश्वर आप सबको बहुत आशीष दे आज दिन में। फिर थोड़ी देर के बाद हम प्रार्थना करेंगे, फिर 2 o'clock करेंगे। जूश लोग आपको मालूम कैसे प्रेयर करते थे, अर्ली चर्च भी करती थी 9 o'clock, 2 o'clock, 6 o'clock, ऐसे प्रेयर होती थी। पढ़िए एक्ट्स ऑफ द अपोसल्स पढ़ के देखिए, उसमें आपको पता लगेगा किस किस टाइम प्रार्थना की जाती थी। हालेलुया, आइए हम आत्मा में जुड़ जाएं परमेश्वर के संग, और यीशु मसीह आप सबको आशीष दे। इसको रिस्पॉन्ड कीजिएगा जो मैंने आपको अभी रिक्वेस्ट बताई है, परमेश्वर आपको आशीष देगा अवश्य, यीशु मसीह के नाम में, जय मसीह की।